प्रदेश के जितने गुंडे सत्ता के संरक्षण में अब तक पल रहे थे, वे सभी कान खोल करके सुन लें। 11 मार्च उनके लिए अंतिम वार्निंग होगी। 11 मार्च के बाद उनकी उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। अपना ठोर ठिकाना पहले ही ढूंढ करके रख लेना। जितने भू माफिया होंगे, जितने खनन माफिया होंगे, जितने आपराधिक प्रवृत्ति के तत्व होंगे, जितने लोगों ने गांव गरीब किसानों की जमीनों पर कब्जा किया होगा, उन सब की खैर नहीं।